ये हेलीकॉप्टर एक 74 साल की अम्मा की डोली उठा रहा है, जो कि इसके अंदर लेटी हुई है, वो भी जिंदा। दरअसल अम्मा अपने पति के साथ हाइकिंग करते हुए पत्थर से टकरा गई थी और थोड़ी बहुत चोट लग गई थी। तो रेस्क्यू टीम ने अम्मा को इस बैग में डालकर हेलीकॉप्टर से हॉस्पिटल ले जाने की सोची, लेकिन जैसे ही उठाया गया अम्मा की चक्री बन गई और वो गोल गोल घूमने लगी, वो भी 150 चक्कर पर मिनट की स्पीड से, जिसकी वजह से खून दिमाग में भरने लगा, जिसकी वजह से आंखों की नस फट गई और सूजन हो गया, कान से खून बहने लगा। मौत का फरिश्ता इनकी डोली में नहीं घुस सका, जिसकी वजह से इनकी जान बच गई। ऐसे ही न्यू वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब